عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آیت نمبر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 14-13 تک گزشتہ اتوار میں ہم نے بیان کیا تھا اور اصحاب جنگ بدر کے تعلق سے بہت کچھ ہم نے بیان کیا. جنگ بدر اللہ نے آیت مبارکہ میں فرما کہ یہ اللہ کی نشانی ہے, بڑی نشانی, اور یہ اس اعتبار سے عظیم نشانی کہ مسلمانوں کی تھوڑی سی جماعت تھی جو کفار و مشرکین کی ایک بڑی جماعت پر غالب آئی. 305 افراد تھے جو 1000 افراد پر غالب آ گئے. تو اس اعتبار سے بھی یہ ایک عظیم الشان فتح بھی تھی اور ایک عظیم الشان قدرت بھی, اور یہ کہ کوئی تیاری نہیں تھی جنگ کی, کوئی ہتھیار وغیرہ بھاری بھرکم نہیں تھے. صحابہ اکرام بہت سے کھجور کی شاخ لے کر پہنچے ہوئے تھے اور اسی سے جنگ کر رہے تھے. بہرحال مقصد یہ کہ یہ اللہ کی نشانی ہے, اللہ کی قدرت کی نشانی ہے. تعداد میں فتح اور جیت نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے عطا فرما دے, جسے چاہے عطا فرمائے, وہ تھوڑے سے ہوں مسلمان اگر تھوڑے ہوں. حالانکہ اگر آپ کو آگے چل کر کبھی یہ آیت آئے گی انشاءاللہ اگر اللہ نے وفا کیا, تو یہ جو ہے ایک آیت مبارک آئے گی جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ مومنین اگر 20 ہوں تو ان کا مقابلہ 200 سے, مومنین 20 تو پھر ان کا مقابلہ 200 سے, یہ برابری ہے. 20 مسلمان اور سامنے 200 کی جماعت, یہ برابری ہے. یعنی ایک مسلمان پر 10, ایک مسلمان کا مقابلہ 10 سے, کہتے یہ برابری ہے. پھر فوراً اسی کے بعد اللہ ارشاد فرماتا ہے یہ حال تھا لیکن اب کمزوری آ گئی. رب فرماتا ہے لیکن اب کمزوری آ گئی تو اب چلو ٹھیک ہے 1-2 کے مقابلے میں, کہ بھائی 100 مسلمان ہو تو 200 کا مقابلہ کر لیں. تو اب اگر 100 ہیں اور سامنے 200 ہیں تو پھر گھبرانا نہیں چاہیے. اگر ایک بندہ ہے اور سامنے 2 ہیں تو پھر گھبرانا نہیں. اتنا تو اللہ نے ہم کو پاور دیا ہوا ہے, اتنا پاور اور اتنی طاقت تو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے, یہ اللہ کی جانب سے ہیں. اب اگر اس سے زیادہ 1 کے مقابلے میں زیادہ ہیں تو پھر ہم تھوڑے سے کمزور ہو سکتے ہیں, لیکن پھر بھی جیسا کہ اصحاب بدر نے بتایا ہم تھوڑی سی جماعت ہوں, فیتن قلیلہ ہوں, وہ فیتن کثیرہ ہوں, بڑی جماعت ہو, لیکن اگر اللہ پر بھروسہ ہو. یہ کمزوری کیا, ایمان کی کمزوری. اگر ایمان میں کمزوری نہ ہو تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا. آپ کو اللہ پر اعتماد و بھروسہ ہو تو پھر سامنے کتنے ہیں, کیا ہے اس سے اور کیا لے کر آئے اس سے کوئی مطلب نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد فرماتا ہے. ایک بات بتا دوں اگر یاد آ گئی ہے مجھے, حضرت سفیان, حضرت سفیان یمنی, یمن کے رہنے والے تھے حضرت سفیان یمنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ جو ہے نا وہ بیٹھے قلم چھیل رہے تھے, اس زمانے میں لکڑی کی بانس کی قلم چلتی تھی لکھنے کے لیے, تو قلم چھیل رہے تھے ہے نا, ہاتھ میں, ایک ہاتھ میں قلم اور یعنی لکڑی تھی, ایک ہاتھ میں چاقو تھا ابھی چھیلنا تھا, اور یہودی جو ہے سامنے موجود تھا, اس سے کچھ بات چیت ہو گئی, یہودی نے آ کر کچھ کہہ دیا. تو آپ نے کہا پڑھ, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, پڑھ. اس نے کہا میں نہیں پڑھتا. کہا پڑھ ورنہ ابھی قلم میں ہے نا قتل لگاتا ہوں. قتل لگاتا ہوں مطلب ابھی میں یوں چھیلتا ہوں قلم کو, کٹ مارتا ہوں, یوں کہہ لیں قلم کو قط یعنی کہ کٹ مارتا ہوں. تو یہودی نے کہا آپ کو مار, قلم کو مارنا, اسے مجھے کیا لینا تھا, ماریے. تو جیسے ہی آپ نے قلم میں, اس چاقو سے قلم میں کٹ لگایا ویسے اس کی گردن کٹ گئی. تو ایسا بھی یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد شامل حال ہو تو پھر کیا سے کیا ہو سکتا ہے. بہرحال تو یہ ایک عظیم الشان اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی علامت و نشانی تھی, یہ مظاہرہ تھا ہے نا جو جنگ بدر میں پیش آیا. اب آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسے یہ کہ ابھی نام نہ لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسے اللہ ہی نے زینتیں دی ہیں, تو اللہ نے لوگوں کے لیے خواہشات نفسانی کی محبتیں مزین فرما دی. خواہشات کی
मोहब्बत मुजैन फरमा दी, यानी कि सजा दी है, जीनत दे दिए। हमने मस्जिद को जीनत दी तो खूबसूरत हो गई। वैसे चार दीवारी भी बन सकती थी, चार दीवारी का खोखा तैयार हो जाता तो मस्जिद तो मस्जिद ही थी, अल्लाह का तो घर था ही, जहाँ नमाज पढ़ी जाए वो अल्लाह का घर हो जाए, चाहे वो झोपड़ा हो, है ना, छत यानी सिर्फ छप्पर डाल दिया तब भी अल्लाह का घर हो जाएगा, और सिर्फ चार दीवारी का बॉक्स होता तब भी। लेकिन हमने जीनत दी, हमने जीनत दी और खूबसूरत बनाया अल्लाह के। हम अपना घर खूबसूरत बनाते हैं तो अल्लाह का घर हम खूबसूरत क्यों ना बनाएं, तो हमने जीनत दी। तो अल्लाह ने भी, है ना, ख्वाहिशात नफसानी की मोहब्बतों को जीनत दी, सजा दिया, है ना, और लोगों के दिलों में ये मोहब्बतें डाल दी है, लोगों के दिलों में डाल दी। अब ये सारी मोहब्बतें, ख्वाहिशात नफसानी की मोहब्बतें क्या हैं, रब फरमाता है मिनन निसा, वो सारी मोहब्बतें क्या है अल्लाह ने जो डाल दी दिलों में, वो है औरतों की मोहब्बत, वल बनीन, और औलाद की मोहब्बत। पहले औरतों का जिक्र, इसलिए कि सबसे ज़्यादा मोहब्बत औरतों ही से होती है, सबसे ज़्यादा मोहब्बत औरत से होती है। अगर किसी को डिलीवरी के मौके पर पूछ लिया जाए ना, डॉक्टर आकर कहे पर दोनों में से कोई एक ही बच सकता है, या तो बच्चा या औरत उसकी माँ, दोनों में से कोई एक बच सकता है, आप फैसला कीजिए किसको बचाना है, तो 99% मेरे ख्याल से हर एक का जवाब यही होगा, औरत को बचाओ। कोई ये नहीं कहेगा कि बच्चा बचाओ औरत को मरने दो, हर कोई कहेगा कि भाई औरत को बचाओ। ये औरत की मोहब्बत है, औरत ही की मोहब्बत होती है कि जिसकी वजह से बंदा जो है ना वो फरमा बरदारी के काम भी करता है, नाफरमानियों के भी काम करता है, ये सिर्फ औरत की मोहब्बत की वजह से, है ना। यानी अगर औरत चाहती है कि नहीं आप दाढ़ी वाढ़ी रखते हो, अच्छे नहीं लगते हो, ये साफ़ कर दिया करो, तो बंदा दाढ़ी साफ़ कर देता है, ये औरत की मोहब्बत है ना। बाल बड़े हो गए, आपको शौक़ है बाल बड़े रखने का, अरे मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़े से बाल बड़े करूँ, लेकिन बीवी ये बहुत बढ़ गए बाल और ये सब जो है ना अच्छे नहीं लगते, आप जाओ कटा कराओ, तो बंदा जाकर कटा कर आ जाता है। हाँ, और नमाज अगर यानी कि आज देखें ना, अभी आज क्या संडे है, आज क्या है संडे है, तो कितने ऐसे होंगे जो यानी कि नमाज में आए थे लेकिन चले गए, तफसीर में नहीं है, यह है कि नमाज में ही नहीं आए मिसाल के तौर पर, और बहुत से ऐसे हैं। अब वो क्या है, गए हुए हैं बीवी को लेकर घुमाने के लिए, बीवी को लेकर घुमाने गए हैं इसलिए नहीं। अभी यानी हमारे कुछ अफराद आए हैं, किसी संडे वो आते हैं किसी संडे नहीं आते हैं, भाई भाई बीवी बच्चों को लेकर थोड़ा घूमने चले गए थे, इसके लिए संडे में तफसीर में नहीं आ पाए। तो ये है बीवी की मोहब्बत, और बीवी की मोहब्बत ही थी कि हज़रत आदम को जन्नत से ज़मीन पर उतारा गया, ये औरत ही की मोहब्बत थी, है ना, उन्हीं की मोहब्बत में, हज़रत हव्वा की मोहब्बत में हज़रत आदम ने वो शजर ममनुआ से फल खाया, तो औरत की मोहब्बत थी कि जिसने हज़रत आदम को ज़मीन पर उतारा, और औरत ही की मोहब्बत थी कि दुनिया में सबसे पहला कत्ल हुआ, हाबिल और काबिल के दरमियान जंग हुई और काबिल ने हज़रत हाबिल को कत्ल कर दिया, एक औरत की मोहब्बत में ये पहला कत्ल, दुनिया में पहला कत्ल हुआ है तो औरत की मोहब्बत में हुआ। और आजकल दुनिया में जितने भी फितने फसाद होते हैं वो सब के सब औरत की मोहब्बतों ही में होते हैं, है ना। तो बहरहाल औरत की मोहब्बत जो है ना वो सबसे अहम है, ये सबसे ज़्यादा, इसलिए उसका जिक्र पहले किया, और फिर उसके बाद औलाद की मोहब्बत, बीवी यानी औरत की मोहब्बत, और उसके बाद फिर है औलाद की मोहब्बत, औलाद से भी यानी कि मोहब्बत की जाती है, औलाद से भी बंदा जो है बड़ी मोहब्बत करता है। तो ये औरतों की मोहब्बत और औलाद की मोहब्बत, वल कनातरिल मुकंतरत मिन अज़्ज़हब वल फिज़्ज़ा, और सोने और चांदी के ढेर लगे हुए की मोहब्बत। अब यहाँ सोना चांदी का ढेर, उस ज़माने में सोने चांदी के सिक्के चलते थे तो उन्हीं के ढेर से लोगों को मोहब्बत थी, आजकल कागज़ की नोटें चलती है, हाँ, तो सोने की यानी सोने चांदी की तो मोहब्बत है ही, लेकिन वो मोहब्बत ज़्यादातर औरतों को होती है ना। मर्दों को पहले के ज़माने में होती थी मोहब्बत सोने चांदी से, क्यों, इसलिए कि उसी के सिक्के होते थे, चांदी के सिक्के हैं तो कम कम यानी कि समझो कि 100-100 की नोट हैं, और चांदी के सोने के सिक्के तो 2-2 हज़ार की नोट हैं। अब आपके पास 1,000 चांदी के सिक्के हो ये ज़्यादा पसंद हो कि 1,000 सोने के सिक्के ज़्यादा पसंद, और ज़ाहिर सी बात है कि 1,100 की नोट हो इससे ज़्यादा अच्छा तो है ना कि 1,000-2,000 की नोट हो, हाँ ये बंदा ज़्यादा पसंद करे। बहरहाल तो सोने चांदी के ढेर से मोहब्बत, यानी कि मालो दौलत की मोहब्बत, मालो दौलत की मोहब्बत, और फिर वल खैलिल मुसव्वमत, निशान लगे हुए घोड़ों की मोहब्बत, है ना, खैल कहते हैं घोड़े को, तो निशान लगे हुए खैल यानी कि घोड़ों की मोहब्बत, और वल अनआम, और सारे जानवर की मोहब्बत, इसमें गाय बैल भैंस ऊँट सारे जानवर आ गए उनकी मोहब्बतें, वल हर्स, और खेती बाड़ी की मोहब्बत,
है ना। अब ये सारी मोहब्बत अल्लाह ने सजा दी है, सजा दी है। अब मैं जो बात बता रहा था वो ये थी कि ज़ुय्यिना लिन्नास, लोगों के लिए जीनत दे दिया गया, ख्वाहिशात नफसानी की मोहब्बत को सजा दिया गया। अब ये सजाना दो तरह से हो सकता है, ये सजाना दो की तरफ से हो सकता है, एक अल्लाह की तरफ से, एक शैतान की तरफ से, एक अल्लाह की तरफ से और एक शैतान की तरफ से। अल्लाह ने जो सजाया है वो तो वो है कि जो जायज़ मोहब्बतें हैं, भाई बीवी से मोहब्बत करना जायज़ मोहब्बत, ये तो बिल्कुल चाहिए, अल्लाह का मुतालबा है, औलाद से भी मोहब्बत होनी चाहिए। वो यानी कि कोई ये नहीं कहता, कोई आलिम भी नहीं कहेगा, कोई नहीं कहेगा, और जो कहेगा उससे दूसरा आलिम टोकेगा, मैंने टोका है, है ना। मैं एक जगह तकरीर करने गया तो वहाँ पर जो है मुझसे पहले एक बंदे ने ज़ोरदार धुआंधार तकरीर की, और वो बहुत मशहूर भी थे कि भाई उनके उस एरिए में बड़ा मशहूर था बंदा कि बहुत अच्छी तकरीर, तो उन्होंने धुआंधार तकरीर की उसमें, यानी उन्होंने लोगों को ये तकरीर में कहा कि भाई यानी कि बीवी बच्चों से मोहब्बत जो है बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, वो किस काम आएंगे, क़यामत में वो साथ छोड़ देंगे, कोई काम नहीं आने वाला, तो इनसे मोहब्बत मत करो, मोहब्बत तो सिर्फ अल्लाह और रसूल से करो। तो फिर मैंने अपनी तकरीर में कहा कि भाई इन्होंने कहा ऐसी बात नहीं है, बीवी बच्चों से भी मोहब्बत होनी चाहिए, ये दीन का और शरीयत का मुतालबा है, बीवी बच्चों से मोहब्बत रखना ये अल्लाह और रसूल का मुतालबा है, करो, है ना। इस पर मुझे बहुत सी बातें याद आ रही है, फिर मेरी तफसीर बहुत लंबी हो जाती। हाँ, ये जो है अल्लाह और उसके रसूल का मुतालबा है बीवी बच्चों से मोहब्बत करना। अल्लाह के हज़रत उमर आए बारगाह रिसालत में, या रसूलल्लाह हम जब से मदीने आए हैं ना हमारी हालत पतली हो गई है, हम जब से मदीना आए, मक्का में थे हम, घर में ऐसे एंटर होते थे ना औरतें कांपती थी, पसीना पसीना आ जाता था, हाँ औरतों की मजाल नहीं कि उनकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ निकल सके, हाँ गूंगी बहरी बनकर रहती थी, हमारा वो रौब व दबदबा था ऐसा। अब मदीने में जब से आए हैं हमारी हालत पतली है, ये कुछ भी बोलती है, ये कुछ भी मुंह पर कुछ भी बोल देती है, हाँ हमारी यानी कि वो बात ही नहीं रह गई, है ना। तो यानी यहाँ आगे मदीने में आए तो मदीने के मर्द भी ऐसे हैं, और फिर यहाँ आपकी अजवाज भी जो है ना आपके साथ बातचीत करते हैं। अब हम अपनी बीवी को अगर कभी गर्म हुए ना, सामने बोलती है, कहती है अल्लाह के तुमसे अफजल अल्लाह के रसूल हैं, उनके सामने उनकी बीवी बोलती है तुम क्या हो वो अजवाज भी तो यानी बीवियाँ अगर यानी हज़रत उमर कहता अगर हम अपनी बीवी को डांट भी दें ना कभी तो कह देती है क्या हुआ अल्लाह के रसूल को उनकी बीवियाँ कहती है तो हम कह दें तो क्या बात है, है ना। तो या रसूलल्लाह ये अजीब हाल हो गया, तो सरकार ने फरमाया तुम में सबसे अफजल वो हैं जो अपनी बीवियों के साथ सबसे बेहतर हैं, तुम लोगों में सबसे अफजल वो जो अपनी बीवियों के साथ सबसे बेहतर अच्छे हैं, वो सबसे ज्यादा अफजल हैं, और सुनो तुम सब में सबसे अफजल मैं हूँ, तुम सब में सबसे अफजल मैं हूँ, इसलिए मैं अपनी बीवियों से सबसे अच्छा सलूक करता हूँ। दूसरे एक दूसरी हदीस, एक सहाबी रसूल आए हुए थे, बैठे हुए थे, इमाम हसन करीमैन आ गए, हसन हुसैन आए, सरकार ने गोद में ले लिया, चूमा बोसा दिया, और खेलने लगे वो, सरकार की दाढ़ी खींच रहे हैं और कंधे पर चढ़ रहा है ना खेल रहे हैं। तो वो अर्ज़ करते या रसूलल्लाह आप अपने बच्चों से इतनी मोहब्बत करते, इनको बोसा लेते हैं, बोसा लेते हैं आप, इनको चूमते हैं, है ना, और ये आपके साथ ऊपर चढ़ जाते हैं, खेलते हैं आपके साथ, आप बहुत मोहब्बत करते हैं। हमारा हाल तो ये कि हम घर में जाते हैं ना, हम घर में जाते हैं तो सन्नाटा छा जाता है, बच्चों की मजाल नहीं कि वो हमारी तरफ आंख उठाकर भी देख सके, हाँ ऐसी मजाल नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो अपनी औलाद से मोहब्बत ना करे वो हम में से नहीं है, जो अपनी औलाद से मोहब्बत ना करे वो हम में से नहीं, यानी मेरे तरीके पर नहीं, मेरा तरीका ये है कि औलाद से मोहब्बत करो। हाँ एक बंदे ने अभी गए हफ्ते में एक पोस्ट रखी फेसबुक पर, है ना, हालांकि मैंने उसको कोई जवाब नहीं दिया, मैंने कहा छोड़ो हर एक की अपनी सोच होती है, लेकिन वो बंदे की यानी कि वो पोस्ट पढ़कर मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ और दिल भी किया कि मैं उसको जवाब दूं, लेकिन फिर मैंने छोड़ दिया कि छोड़ो नहीं करना। उसने पोस्ट रखी थी कि बाप की तरबियत ऐसी होनी चाहिए कि वो जब घर में आए तो बाप को देख कर औलाद का पसीना छूट जाए, ऐसी तरबियत होनी चाहिए। तो मुझे फौरन ये सारी हदीसें याद आने लगी, अल्लाह के रसूल ने तो फरमाया पसीना छूट ना जाए, उनके होठों पर मुस्कुराहट आ जाए, बाप की तरबियत ऐसी होनी चाहिए, ऐसी मोहब्बत होनी चाहिए कि बाप को आता देखे तो बच्चे दौड़ कर उससे लिपट जाए, ये मोहब्बत होनी चाहिए। सरकार ने अपनी औलाद हसनैन करीमैन से ये मोहब्बत करके बताई है, है ना। हाँ तो सरकार ने हसनैन को अपनी औलाद कहा कि ये मेरे दोनों बेटे, मेरी बेटी के बेटे और मेरे बेटे हैं, हाजा अबनाया, हाजा ने अबनाया, ये दोनों मेरे बेटे हैं, तो मोहब्बत होनी चाहिए, ये नहीं कि बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ये शरीयत का मुतालबा है कि बीवी बच्चों से मोहब्बत करो,
लेकिन एक हद में रहकर, एक हद में रहकर। हाँ, ये मोहब्बत आपको आखिरत से गाफिल ना कर दे, ये मोहब्बत आपको दीन से गाफिल ना कर दे, ये मोहब्बत आपको इबादतों से गाफिल ना कर दे, ये मोहब्बत आपको अल्लाह रसूल का नाफरमान ना कर दे। ये मोहब्बत ऐसी होनी चाहिए कि फिर आप अल्लाह रसूल के नाफरमान, उनकी मोहब्बत में नाफरमान ना बन जाएं। हाँ, तो ये यानी कि दुनिया बीवी से भी मोहब्बत होनी चाहिए, औलाद से भी मोहब्बत होनी। तो मैंने वो जब वो तकरीर की ना, बात तो फिर रह गई, वो तकरीर की ना उसमें, तो उसके बाद जो है, उसके बाद से फिर कभी वो जब भी मेरा प्रोग्राम उस इलाके में हुआ, वो पहला और आखिरी उनका प्रोग्राम था, वो आए थे, उसके बाद वो कभी मेरी तकरीर में शामिल नहीं हुए, कभी आए नहीं। हालांकि मुझे उसका कोई गिला भी नहीं है, बात जो हक है वो हक है, जो सही बात है वो सही। हाँ, आपको नहीं आना मत आइए, कोई बात नहीं, इसमें मेरा कोई नुकसान हुआ? भाई मेरा कोई नुकसान नहीं है। तो यहाँ अब यानी है कि आप यानी चले गए बीवी बच्चों को लेकर घुमाने के लिए, घुमाने ले जाना चाहिए, मना तो है ही नहीं, है ना, ले जाना चाहिए। और हफ्ते में एक ही तो दिन मिलता है जब बीवी बच्चों के साथ बंदा फ्री होकर पूरा दिन गुजार सकता है, ख़ुद भी आराम कर लेता है, बीवी बच्चों को भी थोड़ा वक्त दे लेता है, तो घुमाने भी ले जाएं। लेकिन घुमाने ले जाएं, थोड़ा सा वक्त भी का ख्याल कर लें कि यार आज तो तफसीर है ना, तो आज मगरिब की तफसीर के बाद या तो घूमने जाएँगे तो 12 बजे घर लौट कर आएँगे, जाएँगे बाद में, लेकिन 12 बजे लौट कर आएँगे, फिर 12 बजे ईशा की नमाज़ पढ़ लेंगे, सोच रहे ना, ये तफसीर के बाद जाएंगे, या फिर और जल्दी 4 बजे चले जाएं, मगरिब में आ जाएं, ताकि हाँ आप मगरिब यानी कि ये कहने का मतलब, हाँ फिर आप, ये एक और बात है कि भाई 6 से 9 के शो में गए हुए हैं तो फिर कैसे मगरिब में आए, ये तो फिर ये कोई, ये तो यानी कि समझो कि बिल्कुल नाजायज़ काम है, इसके लिए तो कोई इजाज़त नहीं है ना। हाँ, इसके लिए कोई इजाज़त नहीं, ये मैं नहीं कहूँगा कि तुम 9 से 12 में जाओ या 3 से 6 में जाओ, ये मैं नहीं कहूँगा, ये ना जाए इस काम में। लेकिन घुमाने फिराने खिलाने पिलाने आप ले जा सकते हैं, ले जाना ही चाहिए, अच्छी बात है, इससे मोहब्बत बढ़ती है, होना चाहिए। बहरहाल, तो बीवी बच्चों की मोहब्बत, हाँ, तो अच्छी मोहब्बत जो है वो तो अल्लाह की जानिब से डाली गई है, और वो बुरी मोहब्बत ख्वाहिशात नफ्सानी के, जिसकी वजह से बंदा गुनाहों में मुब्तला होता है, ये शैतान भड़काता है, ये शैतान की तरफ से होती है ना, शैतान सजा देता है, और ऐसा सजाता है कि उसके पीछे पढ़कर बंदा दीन से दूर हो जाता है, अल्लाह रसूल से दूर हो जाता है, अल्लाह रसूल का नाफरमान हो जाता है। तो ऐसी मोहब्बत ये शैतान की भड़काई हुई मोहब्बत है। बहरहाल, तो अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों की, बच्चों की, औलाद की मोहब्बत जो है, ख्वाहिशों की मोहब्बत लोगों के लिए मुज़य्यन कर दी, सजा दी। अब ये ज़ीनत भी दो तरह की होती है, ज़ीनत दो तरह की होती है, एक ज़ीनत कुदरती, एक ज़ीनत बनावटी। यानी कुदरती ज़ीनत तो वो है जो आप अभी जितने हैं जैसे हैं, ये सब कुदरती ज़ीनत वाले हैं, ये कुदरती ज़ीनत वाले कि अल्लाह ने आपको जैसा पैदा, आप में से कोई भी जो है पाउडर लाली लिपस्टिक कुछ लगा कर नहीं आया ना, हाँ, तो आप जैसे हैं, अल्लाह ने आपको पैदा किया वैसे ही आप हैं। लेकिन ये कुदरती है, और ये कितना भी चेहरा धो लो आपका ये रंग जाने वाला नहीं, ये रंग नहीं जाने वाला। लेकिन आपने पाउडर लगाया हुआ, या औरतें लगाती है पाउडर लगाती है, या क्रीम वगैरह लगाती है और मेकअप वगैरह करती है, तो ये सारा मेकअप जो है ये कुदरती ज़ीनत है, ये बनावटी ज़ीनत है, ये कुदरती ज़ीनत नहीं, ये क्या है, बनावटी ज़ीनत। आपने चेहरा धोया तो सारा मेकअप चला, अब पसीना भी हो जाए, कुछ मेकअप तो ऐसे आते पसीना हो जाए तो वो भी बहने लगता है। हाँ, तो ये हालांकि जायज़ मेकअप जायज़ है, जायज़ मेकअप जायज़ है, पाउडर लगाने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। हालांकि आप पूछिएगा जो लोग मार्बल खरीदने जाते हैं, उनसे पूछिएगा कि ये फेयर एंड लवली है या पाउडर है, ये सब जो है ना उसमें मार्बल का भूखा ये पाउडर डाला जाता है, और वो जब आप स्किन पर लगाते हैं तो ये जो आपके सुराख अल्लाह ने दिए ना ऑक्सीजन वगैरह ये हवा की आने जाने के लिए है ना, वो सब उसके पाउडर की वजह से वो बंद हो जाते हैं, तो फिर आपको पिंपल्स भी होते हैं, आपकी स्किन में ख़राबी भी होती है, स्किन काली काली हो जाती है, कुछ को देखिएगा यहाँ काला काला हो चुका है, धब्बा पड़ गया, ये क्यों हुआ, वो साइड इफेक्ट है उस चीज़ का जो मार्बल का पाउडर फेयर एंड लवली में भी डाला जाता है और क्रीमों में डाला जाता है, उसके अलावा पाउडर वगैरह में भी यूज़ किया जाता है। बहरहाल, तो थोड़ा बहुत यूज़ करते हैं आप, कोई मसला नहीं है, घर की औरतें यूज़ करती हैं, कोई मसला नहीं, लेकिन ये कि जो हराम है, मिसाल के ऊपर नील पॉलिश, अब ये कि खुद तो औरतें खुद तो लगाती हैं, अपनी छोटी छोटी बच्चियों को भी नील पॉलिश लगाती है, और माँ को देखकर भाई जाहिर सी बात है बच्चियों का भी दिल करेगा कि हम भी मेकअप करें,
है ना, तो माँ को देखकर बच्चियाँ भी सीखती है, वो भी नील पॉलिश। अब ये नील पॉलिश बचपन ही से लगाने की आदत, तो बड़े होंगे तब भी लगाएंगे। अब ये नील पॉलिश लगी और नापाक हुई, गुस्ल किया तो नील पॉलिश लगी हुई है, वो नापाक की नापाक ही रहेगी, कभी पाक ही नहीं होगी जब तक कि वो नील पॉलिश निकल ना जाए। जब वो निकल जाएगी और फिर अगर गुस्ल करेगी तब जाकर पाक होगी, है ना। इसी तरह से लिपस्टिक लगा ली तो वुजू करेगी तो वुजू नहीं होगा। लिप बाम आती है वो लगा सकती हैं, लिप बाम में कोई मसला नहीं। लिप बाम आती है वो भी थोड़ी सी रंगीन होती है, कलर वाली होती है, लेकिन वो लगा सकते हैं कि वो सिर्फ बाम होती है। लेकिन लिपस्टिक लगाई तो उसकी एक पड़ जम जाती है जो पानी को होठों तक पहुंचने से रोक देती है, पानी होठों तक नहीं पहुंचेगा। तो फिर ऐसे मेकअप करने से बचना चाहिए कि जिससे हमको नमाजें छोड़नी पड़ेगी, हमारी नमाजें नहीं होगी, या ये कि हम नापाक की नापाक रह जाएं और गुस्ल ना हो, औरतें नापाक की नापाक रहे गुस्ल ना हो जाए, तो ऐसे मेकअप से परहेज़ करनी चाहिए। बहरहाल कहते हैं मालो दौलत, मालो दौलत की भी मोहब्बत। अब ये सोने चांदी के ढेर की मोहब्बत, यानी कि मालो दौलत की मोहब्बत, तो ये मालो दौलत की मोहब्बत जो है सिर्फ बंदा जमा करे और जिस माल की वजह से अल्लाह और उसके रसूल से दूर हो जाए उस माल की मोहब्बत बेकार है, उस माल की मोहब्बत बेकार है। हाँ, अगर उस माल के ज़रिए आप देखें, दो टाइप के लोग होते हैं, एक कारून है, कारून के पास ख़जाना था, हामान है बड़ा मालदार था, फिरौन के पास मालो दौलत, नमरूद के पास मालो दौलत, इन सब के पास भी मालो दौलत थी, खूब सोने चांदी के अंबार थे, और एक हज़रत उस्मान गनी है, हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ हैं, इनके पास भी मालो दौलत थी, लेकिन दोनों के मालो दौलत में फ़र्क है। उधर उनके माल दौलत ने उनको डुबा दिया, उन्हें गर्क कर दिया, उन्हें हलाक कर दिया, अजाब का मुस्तहिक कर दिया, और इनके मालो दौलत ने इन्हें जन्नत का मुस्तहिक कर दिया। हज़रत उस्मान गनी को सिर्फ एक बार नहीं, कई मरतबा अल्लाह के रसूल ने जन्नत की बशारतें अता फरमाई, कई मरतबा, है ना। हर बार जब भी वो अपने उन्होंने माल कमाया ही इसलिए था कि लोगों की खैरख्वाही करें। ये बड़े सखी थे, बहुत ज़्यादा सखी थे, इतनी ज़्यादा सखावत इस्लाम नहीं लाए थे तब भी सखी थे। ये सखावत तो उनके अंदर पहले से मौजूद थी, मुसलमान होने के बाद सखी नहीं हुए, पहले से सखी थे, तो सखावत तो इस्लाम से पहले भी थी, और जब इस्लाम ले आए हैं तो फिर मुसलमानों के लिए सखावत हो गई, पहले सबके लिए आम थी, बाद में मुसलमानों पर खूब दीन इस्लाम के लिए आपने माल खर्च किया, पानी की ज़रूरत तो कुआं खरीद दिया, और जिहाद के लिए ज़रूरत हुई तो अपना सारा माल अल्लाह की राह में खर्च किया है कि भाई मैंने ये दिया ये दिया ये दिया, सारा माल। जब जब भी अल्लाह के रसूल ने ऐलान फरमाया कि भाई माल की ज़रूरत है, अल्लाह के अल्लाह की राह में जिहाद के लिए माल की ज़रूरत है, फ़ौरन उस्मान गनी हाजिर होते, या रसूलल्लाह मैंने इतना दिया, मैंने इतना, और बार बार देते, हर बार अल्लाह के रसूल उन्हें जन्नत की बशारत देते, हर बार जन्नत की बशारत देते। तो ये माल जमा करें, लेकिन इतना माल जमा ना करें कि जिससे बंदा जो है माल कमाना चाहिए। मुसलमान माल कमाएँ और अपनी इज़्ज़त व आबरू, अपना एक वक़ार और मकाम बनाएँ कि उसके यानी सोसाइटी में उसका एक नाम हो, अच्छी बात है, ये अच्छी बात है कि उसकी इज्जत की जाए, गैर भी उसके यहाँ सर झुकाते हों कि भाई ये मालदार आदमी है, हाँ मालो दौलत वाला, इसके यहाँ काम नौकरी मिलती है, तो ये माल जमा करना ये बुरा नहीं है, माल जमा करना बुरा नहीं, लेकिन सिर्फ जमा ही करना और अल्लाह की राह में बिल्कुल खर्च ना करना ये बुरा है। आप दुनियावी माल को जमा करें इस नीयत से कि इसके ज़रिए हम आखिरत की तैयारी करेंगे, इसके ज़रिए आखिरत की तैयारी, तो आपकी ज़रूरतें भी पूरी होगी, अल्लाह की राह में खर्च करेंगे तो आपके लिए आखिरत की तैयारी भी होगी। वो बड़ी मशहूर हदीस है अल्लाह के रसूल की, आपने कई बार सुनी होगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है एक मरतबा एक बकरी या एक दुम्बा ज़बह फरमाया, और उसके बाद जो है आप तशरीफ़ ले गए, ज़बह फरमाया, अब उसकी कटिंग हो रही है, टुकड़े पीसेस हो रहे हैं, सरकार तशरीफ़ ले गए, फिर थोड़ी देर बाद सरकार लौट कर आए, हज़रत आयशा से पूछा, ए आयशा कुछ बचा, कुछ बचा, हज़रत आयशा कहती है, या रसूलल्लाह बस ये एक बाजू, एक यानी कि इतना गोश्त का टुकड़ा, एक बाजू जो है वो बच गया है, उसके अलावा सब बांट दिया। सरकार इरशाद फरमाते हैं, सब बच गया सिवाय इस बाजू के, सब बच गया सिवाय इस बाजू के, इससे कि ये बाजू बचा वो हम खाएंगे, और जो हम खाएंगे वो तो खाकर बिगाड़ देंगे, जो हम खाएंगे वो तो खाकर ख़राब कर देंगे, बिगाड़ देंगे, जो हमने बांट दिया वही तो अल्लाह के यहाँ जमा हो गया है, जो बांट दिया वही तो अल्लाह के यहाँ जमा, तो बाकी सब बच गया सिवाय इस बाजू के। अब ये नज़रिए की बात है ना, हम क्या सोच रहे हैं कि हमने जब बांटा तो सोच ही रहे हम कि ये जो हमने अपने लिए रखा वो बचा,
बाकी सब बांट दिया। सरकार फरमाते नहीं, बाकी सब बच गया, ये नहीं बचा जो हमने अपने लिए रखा। और एक हदीस में सरकार इरशाद फरमाते हैं, बंदा जो है पूरी जिंदगी ये कहता रहता है, माली हाजा माली हाजा माली, ये मेरा माल, ये मेरा माल है, ये मेरा माल। हम कहते रहते हैं ना, मेरी गाड़ी, मेरा घर, मेरी नोट, हाँ ये मेरा पैसा। तो ये जो है पूरी जिंदगी अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, बंदा कहता रहता है ये मेरा माल है, ये मेरा माल, ये मेरा माल, लेकिन उसका तो सिर्फ वो है जो उसने खाया, खराब कर दिया, पहना, बोसीदा कर दिया यानी पुराना कर दिया, फाड़ दिया, और जो अल्लाह की राह में खर्च किया और जमा कर दिया। बस ये तीन उसके हैं, तीन उसके, एक खाया खराब कर दिया, एक पहना बोसीदा कर दिया, है ना, और तीसरा वो जो उसने अल्लाह की राह में खर्च करके अल्लाह की बारगाह में जमा कर दिया। ये तीन उसके हैं, बाकी सब उसका नहीं। मर जाएगा तो ये कब्र में लेकर नहीं जाएगा, मर जाएगा दूसरे इस्तेमाल करेंगे। कौन इस्तेमाल करेगा? हमारी औलादें, हमारी औलाद इस्तेमाल करेगी, घर वाले जो हमारे वारिसीन हैं वो इस्तेमाल करेंगे। तो बंदे के तो काम नहीं आया ना, बंदे ने मेहनत से पसीने से कमाया, इतना जमा किया, इतना जमा किया, बैंक बैलेंस बढ़ाता ही चला गया, आखिरत में पहुंचा तो पता चला इसके पास कुछ भी नहीं है। वारिसीन ने है ना तीजा किया, चालीसवां किया, बरसी की और फिर भूल गए, है ना। अब भूल गए तो फिर जाहिर सी बात है, अब उससे तो वो जितना माल छोड़ा था उस पर अय्याशियाँ हो रही है, उससे जो है वो उड़ा रहे हैं। बाप छोड़ कर गया तो उड़ा रहे हैं, लेकिन बाप के लिए तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ बहरहाल। लेकिन ये भी नहीं, इसका मतलब ये नहीं है कि औलाद के लिए कुछ छोड़ कर नहीं जाना चाहिए, वारिसों के लिए कुछ छोड़ कर ना जाए, ये मुराद नहीं है। मुराद ये है कि यानी उनके लिए भी छोड़ो लेकिन अपनी भी तो तैयारी कर लो, सिर्फ जमा ही जमा मत करो। ये जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी हते जाबिर इब्न अब्दुल्ला, वो सख्त बीमार हो गए तो उन्होंने मसला पूछा, या रसूलल्लाह मेरी तो सिर्फ यानी कलाला, मेरी तो सिर्फ बहनें हैं, कोई औलाद तो है ही नहीं, और मेरी यानी कि बेटियां, कोई औलाद नहीं है, सिर्फ बहनें हैं। तो या रसूलल्लाह मैं अगर मर गया तो मेरा माल क्या होगा, मेरे माल का क्या, तो क्या मैं सारा माल अल्लाह की राह में खर्च कर दूँ? सरकार ने फरमाया नहीं, हाँ सारा माल खर्च मत कर ऐ जाबिर, इंतज़ार कर, हो सकता है अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। हालांकि बाद में उनको शिफा भी मिली और उसके बाद वो एक तवील ज़िंदगी जिए, उनकी औलादें भी हुई है, बाद में उनकी औलादें भी हुई। बहरहाल तो इन्होंने पूछा, इसी तरह हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ हैं या दीगर साहबा, इन लोगों ने पूछा था या रसूलल्लाह हम सारा माल सदका कर दें अल्लाह के नाम है, तो सरकार ने जवाबन इरशाद फरमाया कि तुम दुनिया से चले जाओ इस हाल में कि तुम्हारी औलादें भीख मांगे, इससे बेहतर ये है कि तुम उनके लिए कुछ माल छोड़ कर जाओ कि उन्हें भीख मांगने की नौबत ना आए, उन्हें भीख मांगने की नौबत ना, ये अफजल और बेहतर है। तुम औलाद के लिए और वारिसों के लिए माल छोड़ना चाहिए लेकिन अपनी भी कुछ तैयारी कर लेनी चाहिए, आखिरत की तैयारी। बहरहाल तो औरतें और औलादें, इनकी मोहब्बतों क्यों यानी सजा दिया गया, इसी तरह से माल दौलत, सोने चांदी के ढेर की मोहब्बतें सजा दी गई। वल खैलिल मुसव्वमा, घोड़े, निशान लगे हुए घोड़े, घोड़े बहुत कीमती होते थे अरब में, अक्सर जो है आमतौर पर ऊँट सबके पास होते थे लेकिन घोड़ा किसी किसी के पास होता था, और उसमें भी वो घोड़ा जो मजबूत हो और खूबसूरत दिखने में, मुसव्वमा, निशान लगा हुआ, यानी कि समझे यहाँ सफ़ेद है, पूरा काला है या पूरा ब्राउन है, यहाँ पर इतना सफ़ेद है और पैर जो है चार तरफ वो सफ़ेद सफ़ेद हैं, और वो सामने यूँ खड़ा हो तो लगता था खूबसूरत, बड़ा खूबसूरत हसीन व जमील लगता। तो ये निशान लगे, और कभी कभी ये भी होता है निशान लगाया जाता है अलामत के तौर पर कि भाई ये मेरा घोड़ा है, तो आप तो कोई निशानी लगा दी चाहे, यानी आपने बकरों पर नहीं देखा बकरा ईद में चांद तारा बना देते हैं, ईद मुबारक लिख देते हैं मेहंदी से, तो ये भी निशानी हुई। तो निशान लगे हुए घोड़ों की मोहब्बत डाल दी गई, वलअनआम और जानवरों की मोहब्बत डाल दी गई, आप चौपायों को पालते हैं पोसते हैं, और जब भी आप जानवर को पालेंगे तो उनसे थोड़ी उनसियत हो ही जाती है, आप बकरा इससे दो तीन महीने पहले अगर बकरा ले आएँ तो उनसे भी एक लगाव हो जाता है ना, प्यार हो जाता है, एक मोहब्बत हो जाती है, आप जानवरों को पाले तो उनसे भी एक लगाव और उनसियत हो जाती है, मोहब्बत हो जाती है। तो ये यानी कि जानवरों से भी हमें लगाव होता है, तो उनकी मोहब्बत भी आपके दिलों में सजा दी गई, आपके लिए सजा दी गई। और वल हर्स, खेती बाड़ी, और खेती बाड़ी हो कारोबार हो, हर एक की मोहब्बत हमारे दिलों में सजा दी गई है, है ना, उनकी ख्वाहिशात हमारे दिलों में सजाई गई, हमारे लिए सजा दी गई, तो हम उसकी तरफ माइल होते हैं। लेकिन
ہم وضاہ ذالی کا متاع الحیات الدنیا، رب فرماتا یہ دنیاوی زندگی کا سامان ہے، یہ ساری کی ساری سات چیزیں بیان فرمائی، رب فرماتا یہ دنیاوی زندگی کا سامان ہے، اور دنیا کیا ہے؟ دنیا فانی ہے، باقی رہنے والی نہیں ہے، دنیا تو فانی ہے، ہم یہاں مسافر ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سرکار نے مجھ سے ارشاد فرمایا، اے عبداللہ ابن عمر، دنیا میں زندگی ایسے گزار جیسے مسافر ہو، دنیا میں زندگی ایسے گزار جیسے مسافر، یعنی بالکل مسافر جو ہے نا وہ کسی شہر میں جاتا ہے تو وہاں ہے نا سارا سامان بھی نہیں لے جاتا، مسافر ہے تو سارا سامان وہاں نہیں لے جاتا، اور وہاں جو ہے وہ بس رہ نہیں پڑتا، گیا ہے مسافر، ایک دو دن رہے گا، ہفتہ رہے گا، دس دن، پندرہ دن، مہینہ رہے گا، پھر لوٹ آئے گا اپنے وطن۔ کہتے تیرا وطن، تیرا وطن، اللہ نے حضرت آدم کو زمین ہی میں پیدا کرنا تھا، زمین ہی کا خلیفہ بنایا تھا، لیکن پیدا کیا جنت میں، کیوں؟ تاکہ پتہ چلے اے انسان تیرا وطن جنت ہے، تیرا وطن جنت ہے، اور تجھے اعمال صالحہ کر کے اپنے وطن لوٹنا ہے، اچھی کمائی کر کے تجھے اپنے وطن لوٹنا ہے، اگر اچھی کمائی نہیں کی تو تو خودکشی کرنا پڑے گی تجھے۔ آج کل اگر کوئی بندہ گیا ہو باہر اور وہاں جو ہے وہ کمائی نہ کر سکا، کچھ نہ کما سکا، اور جو کچھ خرچ کیا تھا وہ بھی ڈوب گیا مثال کے طور پر، اور وہاں جا کر بندہ پھنس گیا، تو پھر اس کے پاس ایک آپشن آج کل، یعنی مسلمان نہ ہو تو غیر مسلم تو اکثر خودکشی کا راستہ اختیار کر لیتے ہیں، بھائی خودکشی کر لیتے ہیں، قرضوں میں ڈوبتے ہیں تو خودکشی کر لیتے ہیں، بہت زیادہ قرضہ ہو گیا تو خودکشی کر لی، تو مومن کے لیے حال یہ ہے کہ یہ مسافر ہیں، بندہ کیا ہے؟ یہ مسافر ہے، اب یہاں دنیا میں وہ اچھے اعمال کمائے، اعمال صالحہ کمائے، ہے نا، برے اعمال کمائے گا تو گویا اس نے خسارہ کیا، نقصان اٹھایا، قرض پر قرض بڑھتا چلا گیا، گناہوں کا قرض بڑھتا گیا تو جہنم میں جائے گا، اور جہنم اس کا وطن، وطن اصلی نہیں ہے لیکن خودکشی ہے، یہ خودکشی کا راستہ ہے کہ بندہ جہنم کا راستہ اختیار کرے، تو دنیا میں آ کر اب وہ اعمال صالحہ کی اچھی کمائی کرے اور لوٹ کر پھر اپنے اصل وطن جائے، جنت، ہاں جنت جائے، وہاں اس کی اوریجنل بیوی بھی موجود ہے، وہ اس کا انتظار کر رہی ہے، ابھی بھی جھانک جھانک کر آپ کو دیکھ رہی ہے، جھانک کر دیکھ رہی ہے کہ ہاں میرا بندہ آج اچھے کام میں بیٹھا ہوا ہے، نماز پڑھی بھی ہے مغرب کی اور اچھے کام میں بیٹھا ہوا، وہ جھانک کر دیکھ رہی ہے۔ آپ کی ایک بیوی اپنے گھر میں انتظار کر رہی ہے، ابھی تک آئے نہیں، اتنا لیٹ ہو گیا، لیکن ادھر والی بہت خوش ہو رہی ہے، ہاں وہ جو جھانک کر، جنت سے جھانک کر دیکھ رہی ہے نا کہ آج میرا شوہر، میرا شوہر، وہ کیا کہتی ہے، میرا شوہر آج مسجد میں اچھے کام میں لگا ہوا ہے، چلو اچھا ہے، وہ خوش ہو رہی ہے، اور ادھر وہ ٹینشن میں ہے کہ ابھی تک آیا نہیں، ہاں ہے نا۔ اور جب بھی میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے، وہ حدیث بڑی مشہور ہے، آپ نے سنی ہوگی، جب بھی میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے، لڑائی جھگڑا ہوتا ہے نا، تو وہ جنت سے، وہ جو آپ کی بیوی ہے جنت میں، وہ وہاں سے جھانک کر